ये है हिचकी वाली दीदी, जिनकी हिचकी की कहानी सुनकर आपको मजे ही आ जाएंगे। क्योंकि देखो बात है 2007 की, जब इस जेनिफर नाम की लड़की को एक दिन अचानक हिचकी आना शुरू हो जाती है, जिसके बाद ये जब काफी देर तक भी नहीं रुकती तो इनको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। और वहाँ डॉक्टर खुद परेशान कि भैया करें तो करें क्या, क्योंकि ये कोई नॉर्मल हिचकी नहीं थी। इनको 1 मिनट में लगभग 40-50 बार हिचकी आ रही थी। लेकिन अब हुआ क्या कि ये हिचकी अपने आप ही ठीक हो गई, लेकिन कितने टाइम में 5 हफ्तों तक लगातार आने के बाद। इसलिए इसी कारण से लोगों ने इनको हिचकी वाली दीदी कहना शुरू कर दिया।